दिस इज इमरान काजमी एंड वी आर गोइंग टू स्टार्ट लेक्चर 16 ऑफ प्रोग्रामिंग फंडामेंटल्स। इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव स्टार्टेड फंक्शंस। वी हैव डिस्कस्ड सम ऑफ द बेसिक्स ऑफ फंक्शंस लाइक इंट्रोडक्शन ऑफ फंक्शंस, व्हाई वी यूज फंक्शंस और एडवांटेजेस ऑफ यूजिंग फंक्शंस, how to declare the function, how to define the function, and how we call the functions. And we have classified functions into two categories, user-defined functions and standard library functions. We have started working on user-defined functions. In this lecture, we will discuss some details of functions, like function calls with arguments and with some calculations. We will discuss different forms of function calls and the working of functions, how simply the call works. This was the program in the last lecture. Let's review it. We have two functions, Pakistan and England, both having wide on left side and right hand side, mean Pakistan having no return type, that is why wide is placed over there, and with no argument we have wide over here. Similarly, England also have no return type, that is why we place wide over here, and with no argument we have wide over here. So both of these functions are not returning any value or not having any return type, and both of these functions have no arguments. So that is why we place void over here. We call, first of all, control enter in main, clear screen, see out I am in main, function main, this line would be executed. Then Pakistan would be called. Control would transfer to the Pakistan function, where it will perform a single statement C out, I am in function main, and after the completion of this function, control would come back to main, the calling function, and again Pakistan is called, again control transfer to the Pakistan, and again this statement would be executed. And again, after the completion of function, control would come back to the calling function, that is main. And then the next statement, I am back in main, and then get ch and close. The main ends. So execution always starts from main and ends with main. So we have called Pakistan two times, but we never called England. It means the function property has been discussed over here, that any function can be called for any number of time, and there is no constraint on calling of function, and similarly there is no constraint that if the function has been defined it must be called. It is the user requirement or the programmer requirement whether after the definition the programmer call the function or not. If the function is required or the task is required, the function would be called, and if the task is not required, function would not be called. So ek function ek se zyada dafa bhi call ho sakta hai, aur ye bhi mumkin hai ki ek function ko kabhi call na kiya jaye. Jaise Pakistan ko do dafa call kiya gaya aur England ko ek dafa bhi call nahi kiya gaya. To jis function ki aapko zarurat hai, आप उसे जितनी दफ़ा मर्जी कॉल करें, और जिसकी ज़रूरत नहीं है बेशक आप उसे कॉल ना करें, इवन दो कि वो डिक्लेयर भी है और डिफाइंड भी है, आप उसे कॉल नहीं करेंगे तो वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, उस पर प्रोसेस नहीं होगा. सो इंग्लैंड एग्जिस्ट कर रहा है लेकिन ये अपना टास्क परफॉर्म नहीं करेगा क्योंकि इसे कॉल नहीं किया गया. लेट्स गो इन द नेक्स्ट एग्जाम्पल.
Yes, same is the case over here. Same program with little change. Same functions. Declaration is same. But the calling sequence is different. First of all, clear screen, then I am in function main. Then the first call is Pakistan and the second call is England. So how simply it would work? First of all, when the Pakistan is called, control is transferred to the Pakistan function where it would perform its task, and that is I am in function Pakistan. And after completion, it would return back to the calling function and perform the next statement. And the next statement is again another function call, and the function is England. So when England function is called, control would transfer to the England function where it would perform its task, and that is I am in function England. And when this England function would get complete, control again would come back to the calling function and perform the next statement. I am in back in main. So the output of this function would be, first of all, I am in function main, then the statement I am in Pakistan, after that I am in function England, and then the result would be I am back in main. So isme aap ye dekh sakte hain कि पहले आई एम इन फंक्शन मेन डिस्प्ले होगा, फिर पाकिस्तान का फंक्शन कॉल होगा, कंट्रोल पाकिस्तान के फंक्शन में चला जाएगा, वहाँ टास्क परफॉर्म करेगा, जो भी स्टेटमेंट्स हैं वो एग्जीक्यूट करेगा, और एग्जीक्यूशन कंप्लीट होने के बाद वापस वहीं पे आएगा जहाँ पे इस फंक्शन को कॉल किया गया था. यहाँ पे कॉलिंग फंक्शन आपका मेन है और कॉल्ड फंक्शन जो है वो पाकिस्तान है. यहाँ पे इसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट पे एक और फंक्शन कॉल है, तो कंट्रोल दोबारा उस फंक्शन के मुताबिक, इंग्लैंड का फंक्शन कॉल हो रहा है तो कंट्रोल इंग्लैंड के फंक्शन में चला जाएगा, और वहाँ पे मौजूद स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट करने के बाद वापस आ जाएगा मेन में. और उसके बाद द नेक्स्ट स्टेटमेंट आई एम बैक इन मेन, ये लास्ट में डिस्प्ले होगी. तो ये हमने लास्ट टाइम दो प्रोग्राम्स किए थे, थोड़ा मैंने कहा कि आपको रिव्यू करवा दूं. लेट्स डिस्कस अनदर प्रॉपर्टी ऑफ फंक्शन. एनी फंक्शन कैन कॉल एनी अदर फंक्शन इन द प्रोग्राम. कोई भी फंक्शन किसी दूसरे फंक्शन को कॉल कर सकता है. इस पे कोई ऐसा कंस्ट्रेंट नहीं है कि सिर्फ मेन ही दूसरे फंक्शंस को कॉल कर सकता है. कोई भी फंक्शन किसी दूसरे फंक्शन को कॉल कर सकता है. इवन इसमें ये बात भी वाजे कर दूं कि एक फंक्शन अपने आप को भी कॉल कर सकता है. अ फंक्शन कैन कॉल इटसेल्फ. और जब फंक्शन कोई अपने आप को कॉल करता है, इस प्रोसेस को हम रिकर्जन बोलते हैं. सो प्लीज कीप इट इन माइंड दैट एनी फंक्शन कैन कॉल एनी अदर फंक्शन इन द प्रोग्राम. So never think like that only main can call the function. Any other function can call any other function. Even a function can call itself. And when a function call itself, this procedure or process is called recursion. इसको भी हम discuss करेंगे, recursion को भी. So let's start. देखते हैं कि जी इसको किस तरह से एक function दूसरे function को call कर सकता है. एक एग्जांपल है जी. तीन फंक्शन हमने डिक्लेयर किए हैं, पाकिस्तान, चाइना एंड इंग्लैंड. पाकिस्तान के भी कोई रिटर्न नहीं हो रही वैल्यू, नो रिटर्न टाइप, सो दैट इज व्हाई वी प्लेस वाइट एंड नो आर्गुमेंट. सो ओवर हेयर वी हैव वाइट. सेम इज द केस विद चाइना, नो रिटर्न टाइप, नो वैल्यू इज बीइंग रिटर्न, सो वाइट ओवर हेयर, no argument, so void over here. Similarly England, no return type, void over here, no argument, void over here. So all these three functions, Pakistan, China and England, have no return value, so that is why I have no return type. So only void would be placed over here, and sending or receiving no values as argument, so that is why we have void over here. So let's start from the function main. First of all, clear screen.
The first statement, I am in Maine, then Pakistan would be called. This is a Pakistan call. Control would transfer into the Pakistan. The first statement in the Pakistan function is, I am in Pakistan. Then the second statement is a function call, that is China. It means that control would transfer to the function China, and the Pakistan function remain incomplete. Control would transfer to China, and the statement I am in China would be executed, and when this function would get complete, control will transfer back to the function where this function has been called. So as China has been called in Pakistan, so control would come back to the Pakistan and not to the main. So we will come back to the Pakistan where this China has been called, and the next statement, I am back in Pakistan, would be executed. And when this Pakistan would get complete, then control would transfer to the function where Pakistan has been called. As Pakistan has been called in main, so control would transfer into the main. And the next statement, I am finally back in main, would be executed. And after that, we would have the end of main. So please try to understand the sequence or the functioning or the calling of functions. First of all, I am in main, then a Pakistan call, control is transferred to the function Pakistan. I am in Pakistan, then the China is called in Pakistan. Pakistan is calling China, where Pakistan was called in main. So main called Pakistan, Pakistan called China. So control is then transferred to China. After execution, control would come back to the function where China has been called. So China has been called in Pakistan. So Pakistan is the calling function of China. So control would come back to the Pakistan function. The next statement, I am back in Pakistan. When this gets complete, then control transfer to the function where Pakistan has been called. So Pakistan was called in main. The control would come back to main, and the next statement, I am finally back in main, would be executed. Isme sequence ko samajhna intahai zaruri hai ke first of all koi bhi function kisi dusre function ko call kar sakta hai, aur function apni execution complete karne ke baad wapas wahi pe aata hai jahan pe use call kiya gaya hota hai. To iski working ke liye maine ye example set ki hai कि सबसे पहले पाकिस्तान कॉल हुआ तो कंट्रोल पाकिस्तान में चला गया. पाकिस्तान ने चाइना को कॉल किया तो कंट्रोल चाइना में चला गया, और वहाँ एग्जीक्यूशन कंप्लीट करने के बाद कंट्रोल वापस पाकिस्तान में आएगा, मेन में नहीं जाएगा. क्योंकि चाइना को कॉल किया गया पाकिस्तान में, तो कंट्रोल वापस वहीं पर आता है जहाँ पर फंक्शन को कॉल किया गया होता है. तो फंक्शन को कॉल किया गया चाइना में, तो कंट्रोल वापस चाइना में आएगा. और यहाँ पे आने के बाद इसकी जो रिमेनिंग स्टेटमेंट्स हैं वो एग्जीक्यूट करेगा, और जब ये फंक्शन पाकिस्तान कंप्लीट हो जाएगा तो फिर कंट्रोल वापस जाएगा जहाँ पे पाकिस्तान को कॉल किया था. तो पाकिस्तान को कॉल किया हुआ था मेन में, तो कंट्रोल वापस मेन में जाएगा, और फिर वहाँ पे जो रिमेनिंग स्टेटमेंट्स हैं वो एग्जीक्यूट करेगा. सो जब एक फंक्शन कॉल होता है तो कंट्रोल जंप करके उस फंक्शन में चला जाता है, और फिर जब वो फंक्शन कंप्लीट होता है तो वापस वहीं पे आता है जहाँ पे उसे कॉल किया गया होता है. तो ये इसकी वर्किंग थी. इसका आउटपुट कुछ इस तरह से आएगा. सबसे पहले आई एम इन मेन, देन पाकिस्तान, आई एम इन पाकिस्तान, देन चाइना, आई एम इन चाइना, देन कंट्रोल कम बैक टू पाकिस्तान अगेन, आई एम बैक इन पाकिस्तान, देन अगेन कंट्रोल कम बैक टू मेन, and I am finally back in main. So this would be the result. First of all, I am in main, I am in Pakistan, I am in China, I am back in Pakistan, and I am finally back in main.
इससे काफ़ी आपको जो है वो इसकी वर्किंग समझ आ गई होगी। होपफुली इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब जो लोग जावा में काम कर रहे हैं उनके लिए तो मैंने पहले भी बताया था कि वी हैव मेथड्स रादर देन फंक्शंस। सो एज ऑलरेडी स्टेटेड, मेथड्स एंड फंक्शन बोथ आर द सेम थिंग्स। व्हाइल इन सी प्लस प्लस वी यूज द टर्म फंक्शंस एंड इन जावा वी यूज द टर्म मेथड। द कॉन्सेप्ट बिहाइंड मेथड एंड फंक्शन इज ऑलमोस्ट सेम बट देर इज सम सिंटैक्स डिफरेंस। लेट्स डिस्कस। इसमें सिर्फ एक चीज़ का ख्याल रखना है जावा में, कि जावा में फंक्शंस को डिक्लेयर करने की या प्रोटोटाइप की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसकी डिक्लेरेशन और प्रोटोटाइप जो है वो डेफिनेशन में ही इंक्लूडेड होता है, इसलिए इसको सेपरेट डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसमें भी मैंने सेम फंक्शंस या मेथड जो है वो अप्लाई किए हैं, जो हमने सी प्लस प्लस में कॉन्सेप्ट लिया था उसी तरीके से। ये हमारा मेन है, और मेन में सबसे पहली स्टेटमेंट सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन आई एम इन मेन। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम इन मेन वुड बी डिस्प्लेड, देन पाकिस्तान कॉल कंट्रोल वुड बी ट्रांसफर टू द पाकिस्तान फंक्शन। आई एम इन पाकिस्तान वुड बी डिस्प्लेड, देन चाइना कॉल, सो दिस मेथड वुड बी कॉल्ड चाइना, चाइना वुड बी कॉल्ड इन पाकिस्तान। सो ओवर हेयर द कॉलिंग फंक्शन इज पाकिस्तान एंड द कॉल्ड फंक्शन इज चाइना। कंट्रोल इज ट्रांसफर टू द चाइना एंड आई एम इन चाइना। आफ्टर द कम्प्लीशन ऑफ दिस फंक्शन दिस मैथड चाइना कंट्रोल कम बैक टू द कॉलिंग फंक्शन कॉलिंग मैथड एंड दैट इज पाकिस्तान। एंड द नेक्स्ट स्टेटमेंट इन पाकिस्तान वुड बी एग्जीक्यूटेड, दैट इज सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एल एन आई एम बैक इन पाकिस्तान। एंड वैन दिस पाकिस्तान गेट्स कम्प्लीट कंट्रोल इज ट्रांसफर टू द मेन अगेन एंड द नेक्स्ट स्टेटमेंट आई एम फाइनली बैक इन मेन। सो द वर्किंग ऑफ फंक्शन एंड मैथड इज सेम। फर्स्ट पाकिस्तान मैथड वुड बी कॉल्ड, कंट्रोल वुड बी ट्रांसफर टू द पाकिस्तान एंड इन पाकिस्तान आई एम इन पाकिस्तान वुड बी डिस्प्लेड, देन चाइना मैथड वुड बी कॉल्ड, कंट्रोल वुड बी ट्रांसफर टू द चाइना मैथड वेयर आई एम इन चाइना वुड बी डिस्प्लेड एंड आफ्टर कम्प्लीशन of this function this method China control would come back to the Pakistan and not to the main, where the next statement I am back in Pakistan would be executed. And when this method gets complete Pakistan control would be transferred to the main method where system dot out dot println I am finally back in main would be displayed. Working mechanism same hai. सबसे पहले हम मेन में एंटर होंगे, फर्स्ट स्टेटमेंट आई एम इन मेन वुड बी डिस्प्लेड, आउटपुट ये सामने है, फर्स्ट स्टेटमेंट आई एम इन मेन, देन पाकिस्तान इज कॉल्ड, कंट्रोल वुड ट्रांसफर टू द पाकिस्तान मेथड, वेयर आई एम इन पाकिस्तान वुड बी डिस्प्लेड, द सेकंड आउटपुट वुड बी आई एम इन पाकिस्तान, देन द नेक्स्ट स्टेटमेंट चाइना इज कॉल्ड, कंट्रोल इज ट्रांसफर टू द चाइना मेथड where I am in China would be displayed. Yes, you can see the output. When this method China gets complete, control is transferred back to the main, to the Pakistan, where China was called. So the next statement, I am back in Pakistan, it would be displayed. When this Pakistan gets complete, control again transferred to the transferred back to the main where I am finally back in main would be displayed. Working same है जी, सबसे पहले main वाली statement execute होगी, फिर Pakistan का method call होगा, control Pakistan में enter होगा, वहाँ पर I am in Pakistan, then China का method call होगा, control China के method में enter हो जाएगा, वहाँ पर I am in China. जब ये China method complete हो जाएगा तो कंट्रोल वापस वहीं पे आएगा जहाँ पे इसको कॉल किया गया था चाइना को, तो चाइना को कॉल किया गया पाकिस्तान में, तो कंट्रोल पाकिस्तान में वापस आएगा और नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा आई एम बैक इन पाकिस्तान. और जब ये पाकिस्तान का मेथड कंप्लीट हो जाएगा फिर कंट्रोल वापस वहाँ पर जाएगा जहाँ पर पाकिस्तान को कॉल किया गया था, तो पाकिस्तान को कॉल किया था मेन ने, तो यहाँ पर वापस आएगा और फिर आई एम फाइनली बैक इन मेन डिस्प्ले होगा.
तो पाकिस्तान को कॉल किया गया है मेन की तरफ से, मेन कॉलिंग है पाकिस्तान का, जबकि पाकिस्तान में जब हम जाएं तो चाइना कॉल हुआ हुआ है, तो चाइना इज़ कॉल्ड बाय पाकिस्तान, तो पाकिस्तान इज़ द कॉलिंग फंक्शन ऑफ चाइना एंड पाकिस्तान इज़ कॉल्ड बाय मेन, सो मेन इज़ द कॉलिंग फंक्शन ऑफ पाकिस्तान, मेन इज़ द कॉलिंग फंक्शन ऑफ पाकिस्तान एंड पाकिस्तान इज़ द कॉलिंग फंक्शन ऑफ चाइना। सो इस बात का ख्याल रखें कि जब मेथड जिस जगह पे कॉल किया गया होता है या जो मेथड उसे कॉल करता है, आफ्टर एग्जीक्यूशन और द कंप्लीशन ऑफ द मेथड कंट्रोल वापस वहीं पे आता है जहाँ पे उसे कॉल किया गया होता है। तो अगर पाकिस्तान ने चाइना को कॉल किया है तो कंट्रोल वापस चाइना एग्जीक्यूट होने के बाद वापस पाकिस्तान में आएगा, मेन में नहीं जाएगा। और पाकिस्तान को कॉल किया था मेन ने, सो पाकिस्तान अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट करने के बाद मेन में वापस आए। तो दिस इज़ द आउटपुट, आप इसको खुद भी रन करके देख सकते हैं। हियर इज अनदर एग्जाम्पल, वी हैव थ्री मेथड्स ओवर हेयर, पाकिस्तान, चाइना एंड इंग्लैंड। फर्स्ट ऑफ ऑल द एग्जीक्यूशन वुड स्टार्ट फ्रॉम मेन मेथड, आई एम इन मेन, देन पाकिस्तान इज कॉल्ड, कंट्रोल इज ट्रांसफर टू द पाकिस्तान, आई एम इन पाकिस्तान, देन चाइना इज कॉल्ड, कंट्रोल इज अगेन ट्रांसफर टू द चाइना, आई एम इन चाइना, वेयर इंग्लैंड इज कॉल्ड, कंट्रोल विल ट्रांसफर टू द इंग्लैंड। ओवर हेयर जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड द सीक्वेंस ऑफ एग्जीक्यूशन, मेन वुड कॉल पाकिस्तान, पाकिस्तान वुड कॉल चाइना, चाइना वुड कॉल इंग्लैंड एंड आफ्टर कंप्लीशन इट इज रिवर्स्ड इन द सेम सीक्वेंस। सो फर्स्ट आई एम इन मेन, देन पाकिस्तान, आई एम इन पाकिस्तान, देन चाइना, आई एम इन चाइना, देन इंग्लैंड, आई एम इन इंग्लैंड। व्हेन इंग्लैंड गेट्स कंप्लीट, कंट्रोल वुड ट्रांसफर टू द चाइना बिकॉज इंग्लैंड वॉज कॉल्ड इन चाइना। सो ओवर हेयर कंट्रोल वुड कम एंड द नेक्स्ट स्टेटमेंट आई एम बैक इन चाइना। सो व्हेन चाइना गेट्स कंप्लीट, कंट्रोल वुड ट्रांसफर बैक टू द पाकिस्तान बिकॉज चाइना वॉज कॉल्ड इन पाकिस्तान। ओवर हेयर कंट्रोल वुड कम एंड द नेक्स्ट स्टेटमेंट आई एम बैक इन पाकिस्तान। एंड व्हेन दिस पाकिस्तान मेथड गेट्स कंप्लीट, कंट्रोल वुड ट्रांसफर टू द मेन वेयर आई एम फाइनली बैक इन मेन। सो इस चीज़ को समझें कि सबसे पहले मेन में एंटर होंगे, आई एम इन मेन, कॉरस्पॉन्डेंस आउटपुट, देन पाकिस्तान, कंट्रोल पाकिस्तान में एंटर होगा और आई एम इन पाकिस्तान डिस्प्ले करेंगे, और यहीं पे बाकी स्टेटमेंट्स के बाद जब चाइना कॉल होगा तो कंट्रोल जंप करके चाइना में एंटर हो जाएगा और वहाँ पे आई एम इन चाइना डिस्प्ले होगा, और फिर इंग्लैंड का फंक्शन कॉल हुआ है, कंट्रोल इंग्लैंड में चला जाएगा, वहाँ पे आई एम इन इंग्लैंड। तो यहाँ तक आप पहुँच गए। जब इंग्लैंड कंप्लीट होगा तो कंट्रोल वापस चाइना में आएगा और नेक्स्ट स्टेटमेंट आई एम बैक इन चाइना, ये लाइन आपकी डिस्प्ले होगी, और फिर चाइना कंप्लीट होगा तो कंट्रोल वापस पाकिस्तान में आएगा और यहाँ पे जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है आई एम बैक इन पाकिस्तान वो डिस्प्ले होगी, और जब पाकिस्तान कंप्लीट होगा तो कंट्रोल वापस मेन में आएगा और जहाँ पे आई एम फाइनली बैक इन मेन। तो इसमें ये बात वाज़े है कि कोई भी फंक्शन किसी दूसरे फंक्शन को कॉल कर सकता है, और याद रखेंगे कंट्रोल वापस उसी फंक्शन में आता है जिस फंक्शन में उसे कॉल किया गया होता है या जहाँ पे उसे कॉल किया गया होता है। तो होपफुली ये प्रोसेस आपको समझ आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में हम वैल्यूज़ पे काम करेंगे, किस तरह से डाटा प्रोसेस किया जा सकता है फंक्शंस में, कैलकुलेशंस में, तो वर्किंग आपको समझ आ जानी चाहिए। तो यहाँ तक इंशाल्लाह आपको अगर समझ आ जाएगी, आ गई है, तो नेक्स्ट भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ओके जी, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।